उल्लास भाई चिकन लेग पीस अकेले अकेले खा रहे थे बाबा को छोड़ के। अरे ठोक दूंगा मैं। बाबा ये क्या कर रहे हो यार? अकेले अकेले यार अपन को याद भी नहीं किया है। बाबा ये थाली जानते हो कितने का है? बाबा आपका 50 तोला निकल जाएगा इसमें से। 50 तोला चले जाएगा मेरा। अपन ले लेंगे और ये थाली अपन को मांगता है। ये 50 तोला तुम्हारा हुआ, ठीक है? 50 तोला मेरा हो गया, ये थाली आपका हो गया। लेके जाओ ना। लेके जाओ। अरे बाबा वाह। लेके जाओ। बाबा रुको। 50 तोला दिया है हमने, इसको भी लेके चलो। इसको भी लेके चले। इसको भी लेके चलो चलो। अमरावती अमरावती लेके जाएंगे। चलो।